Good morning students. Now today I will start the new poem Birds Talk. Okay. So आज मैं पोएम स्टार्ट कर रही हूँ बर्ड्स टॉक. इसके वर्ड मीनिंग आपने कर लिए हैं, ठीक है. तो देखिए, डू यू थिंक बर्ड्स फाइंड पीपल फनी? डू यू थिंक, क्या आप लोग सोचते हैं कि बर्ड्स को हम लोग कितने फ़नी लगते हैं, ठीक है, मजाकिया लगते हैं. लेट्स लिसन टू व्हाट द रॉबिन एंड जे हैव टू से. चलिए सुनते हैं रॉबिन और जे जो हैं वो क्या बोलते हैं. अब रॉबिन और जे कौन है? ये टू बर्ड्स हैं. ये रॉबिन जे, ठीक है. ये टू बर्ड्स के नाम है. क्या नाम है इसके? रॉबिन एंड जे. पोएम का नाम क्या है? बर्ड्स टॉक. और हु इज़ द पोएट? एलिन फिशर. ओके. इसके पोइट का नाम पता होना चाहिए कि बर्ड्स टॉक के पोइट कौन है? एलिन फिशर. ओके. थिंक सेड द रॉबिन, थिंक सेड द जे, सिटिंग इन द गार्डन टॉकिंग वन डे. अब एक दिन क्या हुआ, दोनों जो हैं वो गार्डन में बैठे हुए हैं और एक दूसरे से बातें कर रहे हैं. बातें करते हुए बोलते हैं कि सोचो, ठीक है, थिंक करो. थिंक अबाउट पीपल, they have, they grow, they don't have feathers at all, you know. अब वो क्या बोल रहे हैं एक दूसरे से कि सोचो उन लोगों के बारे में, सोचो जो दे ग्रो, द वे दे ग्रो, कि किस तरीके से वो बड़े होते हैं. ग्रो करना, बड़े होना, कि लोग जो हैं वो कैसे बड़े होते हैं. दे डोंट हैव फेदर्स एट ऑल, उनके पास तो फेदर्स भी नहीं होते, पंख भी नहीं होते हैं, तो वो कैसे बड़े होते हैं. अब जो बर्ड्स हैं उनके तो पंख होते हैं, ठीक है. जब वो छोटे होते हैं तो तब उनके पंख नहीं होते. जैसे जैसे वो बड़े होते हैं तो उनके पंख जो है वो बड़े होना स्टार्ट हो जाते हैं. तो ये पंख ग्रो करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि बर्ड जो है वो बड़ा हो गया. लेकिन बर्ड्स आपस में बातें कर रहे हैं. देखो, जो लोग हैं उनके तो पंख भी नहीं है और किस तरीके से ये जो है वो बड़े हो रहे हैं. They don't eat beetles, they don't grow wing, they don't like sitting on wire and things. They don't eat beetles. अब beetles क्या होते हैं? कीड़े मकोड़े जो होते हैं, ठीक है, इंसेक्ट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? beetles. अब लोग जो हैं वो beetles भी नहीं खाते. They don't grow wings, उनके जो पंख हैं वो भी नहीं बड़े होते नहीं है, ठीक है, ग्रो ही नहीं, उगते ही नहीं उनके पंख. दे डोंट लाइक सिटिंग, उनको बैठना भी पसंद नहीं है. ऑन वायर एंड थिंग्स, उनको वायर के ऊपर, तारों के ऊपर बैठना पसंद नहीं है. और किसी और चीज़ के ऊपर, जैसे और टहनियों के ऊपर बैठना उनको पसंद नहीं है, जैसे हमारे जैसे. तो बर्ड्स आपस में बातें कर रहे हैं. जो लोग हैं उनको ना ही बीटल्स खाना पसंद है, ये कीड़े मकोड़े नहीं खा सकते वो, ना ही उनके जो हैं विंग्स उगते हैं, और ना ही उनको किसी तारों के ऊपर बैठना अच्छा लगता है. Think said the robin, think said the jay, are not people funny to be that way? अब वो क्या बोल रहे हैं कि सोचो ये जो लोग हैं वो किस तरीके से, कैसे मज़ेदार या मजाकिया हैं, ठीक है. मजाकिया मीन्स यहाँ पे इन द सेंस कि वो कितना, किस वे में, किस फनी वे में वो जो है वो बड़े हो रहे हैं. वो हमारे जैसे नहीं है, ठीक है. दे आर नॉट लुक लाइक अस, वो हमारे जैसे नहीं होते. वो किस मजाकिया तरीके से, किस फनी वे से जो है वो बड़े हो रहे हैं. कैसे वो बीटल्स भी नहीं खाते, उनके पंख भी नहीं है, और वो तो क्या है, बैठते भी नहीं वायर पे जैसे हम लोग बैठते हैं. तो वो कितना फनी है. तो ये बर्ड्स हमारे बारे में सोच रहे हैं, ठीक है. तो देखिए न्यू वर्ड्स इसमें क्या क्या दिया है. बीटल्स, मैंने आपको बीटल्स बताया, कीड़े. और वहाँ पे मैंने वर्ड मीनिंग में आपने झिंगुर लिखा होगा, उसको कट करके कीड़े लिख दो, ठीक है, सिंपल लैंग्वेज में. सिटिंग, सिटिंग होता है बैठना. वायर, तारें, ये जो तार होती है. फनी, मजाकिया. ओके.